बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन ब्रेड। इसको हम आज दो तरह से बनाने वाले हैं। हम अवन में भी इसको बनाएंगे और विदाउट अवन की भी इसको बनाएंगे। बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही मज़े की बनती है। इसके लिए हम लेंगे 1 कप नीम गर्म पानी और उसमें हम 2 टेबल स्पून चीनी डाल देंगे। चीनी को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम 2 चम्मच ईस्ट डाल देंगे। पानी यहाँ पे बिल्कुल हल्का गर्म होना चाहिए, क्योंकि अगर इसको हम बहुत ज़्यादा गर्म पानी में डाल देंगे तो ईस्ट डेड हो जाएगी। अब इन दोनों चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और प्लेट वगैरह रख के इसको 5 से 10 मिनट के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने 1 किलो मैदा लिया है, उसमें 2 टीस्पून नमक डाल दूँगी। नमक डालने के बाद इसमें हम 2 चम्मच मिल्क पाउडर डाल देंगे। मैंने यहाँ पे नीडो इस्तेमाल किया है। अब इसमें हम 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर डाल देंगे। यहाँ पे बेकिंग पाउडर यूज़ करना है, बेकिंग सोडा यूज़ नहीं करना। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। चम्मच से या हाथ से इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद अब इसमें हम 2 चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद ऑयल को भी हम मिक्स कर लेंगे। अब दरमियान में इस तरह एक होल सा बना लेंगे ताकि इसको हम भून सके पानी डाल के। यहाँ पे ईस्ट हमारा अच्छे से राइज हो गया था, तो अब इसको हम मैदे में थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। तो इस तरह से हम इसको भून लेंगे। बाकी जो हमारा मिक्सचर था वो भी डाल देंगे। अब इसको हाथ से भी कर सकते हैं। मैं इस पर लकड़ी की चम्मच के साथ कर रही हूँ और जब भी तकरीबन भुन जाएगा तो फिर मैं हाथ से इसको अच्छी तरह से नीट कर लूँगी। अब यहाँ पे तकरीबन 1 कप मैंने जो ईस्ट वाला पानी बनाया था वो यूज़ किया है और 2 कप मैंने इसमें दूध डालकर इसका नरम सा आटा गूंद लिया है। दूध यहाँ पे नीम गर्म होना चाहिए। अब काउंटर पे थोड़ा सा ऑयल लगा के और जो डो हमने बनाया है वो इसके ऊपर डाल देंगे। अब इसको तकरीबन 10 मिनट के लिए तो हमने इसको लाजमी गूंदना है, जब तक इसकी ये लचक जो है वो ख़त्म ना हो जाए। डो को इस तरह से स्ट्रेच करते जाए और गूंदते जाए। इसको हमने इतना नीट करना है कि ये अच्छे से नरम हो जाए और ये चिपकना बंद कर दें। तकरीबन 10-12 मिनट के बाद अब देखेंगे कि डो जो है वो चिपकना बंद हो गई है और ढीली पड़ गई है। तो अब इसको अच्छे से नीट करके इसका पेड़ा सा बना लें और एक बाउल में या जिस बर्तन में आपने रखना हो थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको हम इस तरह से रख देंगे। ऊपर से भी हम ऑयल लगाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डो को हमने कितना नरम रखा है। अब इसको किसी भी चीज़ से कवर करके रख देंगे 2 घंटों के लिए, या जब तक ये अच्छे से राइज ना हो। लेकिन अगर आपने अच्छी क्वालिटी का ईस्ट यूज़ किया है तो ये 2 घंटों में राइज हो जाएगा। अब जब तक हमारा डो राइज होता है हम तब तक के लिए अपनी फिलिंग बना लेते हैं। फिलिंग के लिए मैंने 1 चम्मच बटर लिया है और 1 ही चम्मच मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है। अब चाहे तो आप सिर्फ ऑयल या सिर्फ बटर भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें हम 2 चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और अदरक डाल देंगे। लहसुन और अदरक को 1-2 मिनट फ्राई करने के बाद इसमें हम बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। 2 मीडियम साइज़ की यहाँ पे मैंने प्याज डाल दी है इसमें बारीक कटी हुई। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बस इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए तो इसमें हम बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची वगैरह आप अपने टेस्ट के मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं। आपको जितना तीखा पसंद हो आप उस हिसाब से डाल दीजिए। मिर्चों को थोड़ा सा भून लेने के बाद अब इसमें हम मैदा डाल देंगे। 1.5 चम्मच यहाँ पे मैंने मैदा डाल दिया है। इसको हम भून लेंगे प्याज के साथ। मैदे को 1-2 मिनट भूनने के बाद अब इसमें हम ये श्रेड किया हुआ चिकन डाल देंगे। मैंने यहाँ पे 4 ब्रेस्ट पीसेस लिए और उसको थोड़ा सा सिरका और नमक डाल के उबाल लिया और उसको इस तरह से श्रेड कर लिया। चिकन को मैदे के साथ 2-3 मिनट के लिए भून लेंगे ताकि मैदे की जो स्मेल होती है, कच्चापन होता है, वो ख़त्म हो। मैदे और चिकन को हमने भून लिया है तो अब इसमें हम ये यखनी डाल देंगे। जो चिकन मैंने बॉईल किया था ये वही यखनी है जो हम यहाँ पे डाल रहे हैं। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो आप यहाँ पे दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम टेस्ट के मुताबिक नमक डाल देंगे। 1/2 टीस्पून मैंने इसमें ऑरिगेनो डाल दिया है। 1.5 चम्मच मैंने इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल दिया है। मैंने यहाँ पे रेड चिली इस्तेमाल नहीं किया तो इसलिए मैंने इसमें ब्लैक पेपर पाउडर ज़्यादा डाल दिया है। अब इसमें 1/2 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, 1 टीस्पून सोया सॉस,
और 1 टीस्पून चिली सॉस डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। अब इसको हमने बस इतना पकाना था कि ये गाढ़ा हो जाए। ये अच्छे से गाढ़ा हो गया है तो हमने फ्लेम ऑफ कर दी है। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे। तकरीबन 2 घंटों के बाद डो हमारी अच्छी सी राइस हो गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये अच्छी सी राइस हो गई है। अब इसको हम 3-4 मिनट के लिए और गूंद लेंगे ताकि इसमें जो एयर है वो निकल जाए। इसको हम विदाउट ओवन के भी बना रहे हैं तो इसके लिए हम पतीले को प्रीहीट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने देगची में नमक डाल दिया है 2 कप। अब इसमें मैं ये देगची रख रही हूँ, ये मेरे पास पुरानी देगची है। आप इसकी जगह जाली का अगर स्टैंड है तो वो भी रख सकते हैं। कोई स्टील की पुरानी प्लेट हो, जो भी हो, आप वो रख दें। बस इसको डायरेक्ट हीट नहीं लगनी चाहिए। जो ब्रेड हम रख रहे हैं इसको कवर करके प्रीहीट कर लेंगे। अब डो हमारी अच्छी सी रेडी हो गई है तो इसके हम पेड़े बना लेंगे। अब यहाँ पे आप चाहें तो आप इसकी बड़ी ब्रेड भी बना सकते हैं, आप इसकी छोटी भी बना सकते हैं। एक पेड़े को हम लेंगे और इस तरह से बेल लेंगे जिस तरह हम रोटियों को बेलते हैं। रोटी को हमने बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना, थोड़ा सा इसको मोटा रखना है और बेलते वक्त हाथ को हल्का रखना है, यानी इसको बहुत ज़्यादा दबा दबा के हमने नहीं बेलना। अब इसके ऊपर जो हमने फिलिंग बनाई थी वो रख देंगे। अब यहाँ पे आप इसके ऊपर चीज़ भी रख सकते हैं। एक साइड से हम इस तरह से इसको फोल्ड कर देंगे और दूसरी साइड से हम छुरी की मदद से इस तरह से काट लेंगे डो को डिज़ाइन बनाने के लिए। बहुत इजी से ये डिज़ाइन है, लेकिन बेक होने के बाद ये बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। अब ये डिज़ाइन वाली साइड हम इसके ऊपर रख देंगे जिसके ऊपर हमने कट्स लगाए थे। जिस साइड को हमने फोल्ड किया है उसको हम थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे ताकि बेक करते वक्त ये खुले नहीं, और साइडों को हम छुरी की मदद से काट लेंगे ताकि ये नीट हो जाए। अब यहाँ पे ये मैं 2 रोटी बना रही थी तो मैंने इसको दरमियान से कट कर लिया है। ये हम ओवन में रखेंगे बेक होने के लिए। ओवन ट्रे में हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके ऊपर हम फिलिंग रैप या कोई भी कपड़ा वगैरह रख देंगे तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए ताकि ये राइस हो जाए थोड़ी सी। अब सेम तरीके से हमने ये पतीले वाले भी बना लिए हैं, इसको भी मैंने कवर कर लिया है। तो अब यहाँ पे 5-6 मिनट के बाद ब्रेड राइस हो गई है। तो इसके ऊपर हम ये अंडे की सब्जी जिसमें मैंने थोड़ा सा मिल्क डाल दिया था उसको अच्छे से फेंट लिया था, इसके ऊपर ब्रश कर लेंगे। साथ ही इसके ऊपर सफ़ेद तिल भी डाल देंगे, इससे ये देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसी तरह से जो ओवन वाले ब्रेड्स हैं उनके ऊपर भी हम अंडा ब्रश कर लेंगे और तेल डाल देंगे। अब यहाँ पे पतीले को मैंने 20 मिनट के लिए प्रीहीट कर लिया था तो इसमें हम ये ब्रेड रख देंगे और इसको कवर करके अब 15 से 20 मिनट के लिए हम इसको बेक कर लेंगे। ओवन में बेक करने के लिए मैंने ओवन को 20 मिनट पहले प्रीहीट कर लिया था 180 पे, और 180 पे ही मैंने इनको 15 मिनट के लिए बेक कर लिया है। या आप अपने ओवन के हिसाब से देख लें, अगर ये 15 मिनट में बेक ना हो तो इनको 5 से 6 मिनट और दें। अब इसके ऊपर बटर लगाने के बाद हमने इसके ऊपर गीला कपड़ा रख दिया था, इससे बहुत ही सॉफ्ट हो जाएंगे और इनका कलर भी बहुत अच्छा हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कितने नरम बने हैं। मुझे इस पे लाइट कलर अच्छा लगता है तो मैंने लाइट सा कलर दिया है। तो ब्रेड्स हमारे परफेक्टली बेक हो गए थे। अब हम पतीले वाले को देख लेते हैं, इसको भी तकरीबन 20 मिनट लगी थी लो फ्लेम पे। कलर भी इसका बहुत अच्छा सा आ गया है। तो तैयार है हमारी ये बेकरी स्टाइल चिकन ब्रेड। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ खुश रहें और खुशियाँ बांटें।